तो ये है जी हमारी गंदम जो कि कम्प्लीटली ब्राउन हो चुकी है, मतलब कि दाने इसके बिल्कुल पक चुके हैं। और ये कुछ दिनों की बात है, हमने उगाई थी एंड उसमें मैंने एक वीडियो बनाई थी और तब तक ये छोटे छोटे से दाने थे। और यहाँ पर हम परिंदों को भगाने के लिए आते थे कि वो यहाँ से दाने ना चुग लें। और अभी जो है ये पक चुकी है और इसकी कटिंग की बारी भी आ गई और हमने इसकी कटिंग भी स्टार्ट कर दी है। एंड यहाँ से कट कर लिया है और दूसरी साइड से भी, इधर से भी। और बाकी जो है ये सामने ये उन लोगों ने कट के इसको बांध भी दिया है। और ये जो है वो अभी तक खड़ी हुई है। बहुत सारी मतलब के कट भी हो गई और काफ़ी रहती है और हमने जो है वो अभी स्टार्ट की है। सो ये तकरीबन 1 वीक में होगी। और ये गंदम के बीचों बीच एक परिंदे ने घोंसला बनाया हुआ था गंदम के पौधे के ऊपर, और इसके अंदर अंडे भी हैं इसके, ये वाले कुछ रेड कलर के हैं ये। और वो जो है अभी पता नहीं कहाँ चला गया और हमने इस घोंसले को बचा दिया है। सो फर्स्टली तो हम इसको कट करेंगे, इस तरह से सारे को कट कर देंगे एक ही बार में। और देन जो है उसको इस तरह से बांध देंगे जैसे ये बांधी हुई है। फिर इस सारी को एक जगह पे इकट्ठा करेंगे एंड देन इनमें से उसको क्या कहते हैं, थ्रेशर पे इसके दाने वगैरह निकालेंगे। सो ये जो है हमारे पीछे सारी गंदम खड़ी हुई है और हमारी जो है वो इस तरफ कुछ कट हो गई है और कुछ पड़ी हुई है फ़िलहाल। और इसको हम कट करेंगे एंड देन इसको बांध कर फिर एक जगह पे कलेक्ट करेंगे, उसके जैसे बांधेंगे। और ये गंदम जो है वो कम्प्लीटली पक चुकी है और ये इसका सिट्टा है और इसके अंदर जो है वो फिर दाने होते हैं इस तरह से। ये फिर दाने निकल आते हैं और इसको हम मशीन से सेपरेट करेंगे। ये हैं दाने जो कि हमने उस टाइम पे उगाए थे। और ये जहाँ पे ब्राउन कलर नज़र आ रहा है वो सारी गंदम है। इसके अलावा जो ग्रीन कलर है वो गन्ने हैं। सो मशीन जो है वो रेडी है और बीच बीच में जहाँ पे गिरी हुई थी उसके बीच में हमने सारी कट कर लिया, बिकॉज़ वो मशीन से नहीं कट होती, उसके ऊपर ट्रैक्टर चढ़ जाता है तो वो ख़राब हो जाती है। सो इसलिए बीच में से काट लिया है और इसको बाहर निकाल दिया उस साइड पे। अब भी जो है वो ट्रैक्टर वहाँ पे घूम रहा है मशीन वाला, वो आएगा उसकी कटिंग करके फिर इसकी हम करेंगे अब ये वाली। वो सामने जो है वो ट्रैक्टर पर एक मशीन घूम रही है जिसको हमने बोला हुआ था कि ये जो है वो इससे काट दे गंदम को, बट अभी सीज़न चल रहा है तो वो भी बिज़ी हैं, इस वजह से टाइम नहीं दे रहा है। सो अभी देखते हैं कि वो जो है फ्री है या नहीं। तो ये घूम रहा है मशीन के साथ ट्रैक्टर जो वो वाली कटिंग कर रहा है और उसको कट करने के बाद ये हमारी कटिंग करने का साइडें जो है वो हमने पहले से कट कर ली हैं, बिकॉज़ ट्रैक्टर से जो है वो कट नहीं होती। और वो जो है वो गिरी हुई थी तो उसको भी हमने कट कर लिया है। अब भी जो है फिर वेट कर रहे हैं उसका फ्री होने का। जैसे वो फ्री होता है फिर अपने को कट करवाएंगे, बिकॉज़ सब जो है वो जल्दी से कटिंग करवाना चाहते हैं इसकी, बिकॉज़ बारिशें जो है वो स्टार्ट होने वाली हैं और जब बारिशें होती हैं तो फिर ये गीली हो जाती है और फिर इसको काटना मुश्किल हो जाता है। फाइनली वो मशीन जो फ्री होने वाली है उसकी लास्ट लाइन है कटिंग के लिए और अब जो है वो यहाँ पे आएगी और हमारी कटिंग होगी। मशीन से काटने में जस्ट इतना ही टाइम लगता है। यहाँ से ट्रैक्टर आया और यहाँ से घूम के चला गया और ये भी ऐसे ही राउंड लगाएगा इसके गिर्द और जल्दी से कट हो जाएगी। और ये जस्ट तकरीबन 1 या 2 मिनट में इसका पूरा 1 एकड़ का यानी कि 8 कनाल का चक्कर लगा के काट करके आ भी गया, जिसको काटने में तकरीबन घंटा लग जाता है बंदे का। और ये कटिंग करके अब घूम के इस साइड पे कट कर लेगा। इसमें टाइम बहुत कम कर लगता है।
सो ये जो है अब कट हो गई है और जस्ट 15 मिनट में सारी हो गई होगी 2 कनाल, बिल्कुल ही टाइम नहीं निकला।